وذكر الله كثيرا. وقال الله عز وجل في مقام آخر: يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم. صدق اللہ العظیم. ہر قسم کی حمد و ثنا، بڑائی، کبریائی، رفعت و بلندی اس اللہ احکام الحاکمین کی ذات کے لیے. وہ اللہ جو ہم سب کا خالق ہے، مالک ہے، رازق ہے، داتا ہے، نفع نقصان کا مالک ہے، بگڑیاں بنانے والا ہے، موت و حیات کا مالک ہے، علی کل شیء قدیر ہے. بے شمار لا تعداد ان گنت درود و سلام سید الاولین والآخرین، امام مجتبیٰ، امام الرسل، خاتم الانبیاء، آقا دو جہاں، کائنات کے سردار نبی جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے لیے. صاحب اور ساتھیو، قابل احترام تشریف فرما ماؤں اور بہنوں، اس کائنات کے اندر رب العالمین نے کم و بیش 124,000 پیغمبر اور رسول مبعوث کیے. ہر نبی کی اپنی شان، ہر نبی کا اپنا مقام، ہر نبی کا اپنا مرتبہ، اور درجے کے لحاظ سے اس نبی کا اپنا اپنا لیول، اور امتیوں کے لحاظ سے اپنا اپنا لیول. اور رب العالمین نے سب سے آخری نبی، نبی آخر الزماں جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو آخری نبی، رسول اور پیغمبر بنا کے اس کائنات میں مبعوث کر کے وہ انبیاء کے آنے کا سلسلہ بند کر دیا کہ اب اس کے بعد کوئی نبی نہیں آئے گا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سلسلہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے شروع ہوتا ہے اور نبی علیہ السلام پر ختم ہوتا ہے. حضرات و سامعین، اتنے انبیاء آئے، اپنے اپنے مرتبے اور اپنے اپنے مقام کو وہ پا گئے، آخرکار ایسی کون سی وجہ ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو رب العالمین نے اتنا شرف و کمال کا مالک بنایا؟ اس کی وجہ کیا ہے؟ ہمیں علم ہونا چاہیے ہم نے جس نبی کا کلمہ پڑھا ہے وہ نبی کتنی کمالات کے مالک ہیں، رب العالمین نے کتنی عزتوں سے اس نبی کو نوازا ہے. اس سے قبل کئی انبیاء آئے، لیکن جو انعامات، جو رب کے فضل، جو رب کے احسان نبی علیہ الصلوۃ والسلام پر ہوئے، رب العالمین نے وہ کسی اور پر نہیں کیے. ہر نبی نے اپنا اپنا وقت گزارا ہے، ہر نبی نے اپنا اپنا مقام جانا ہے، ہر نبی نے اپنا اپنا مقام پایا ہے. اللہ احکم الحاکمین نے جب باری آئی میری اور آپ کے پیر و مرشد جناب محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی، تو ان کی شان، ان کا مرتبہ، ان کا مقام، ان کا لیول سب سے زیادہ کیوں ہے، وہ کچھ چیزیں بیان کی ہیں. آج انشاءاللہ ہم ان چیزوں کو اپنے دل و دماغ میں جگہ دیں گے، کیونکہ ہم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے اس کائنات میں رب العالمین کی ذات کے بعد سب سے زیادہ محبت کس سے کرتے ہیں؟ جی، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے. اگر ہماری محبت اللہ احکم الحاکمین کی ذات کے بعد سب سے زیادہ محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے ہے، تو پھر سن لیں، آپ کا ایمان مکمل ہے، آپ کامل ایمان والے ہیں. اور اگر آپ نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ اپنی بیوی کو، اپنے بچوں کو، اپنے مال و متاع کو، اپنے کام کاج کو، اپنی مصروفیات کو، اپنے والدین کو، اپنے کنبے قبیلے خاندان کو، کسی کو بھی محبت میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام سے زیادہ رکھتے ہیں، تو سمجھ لیں کہ آپ کا ایمان نامکمل ہے. دلیل میں نبی علیہ السلام کی زندگی سے پیش کروں گا. حق علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنے دائیں ہاتھ میں عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا ہاتھ پکڑا ہوا ہے، مسجد نبوی کا سین ہے. حق علیہ الصلوۃ والسلام چہل قدمی کر رہے ہیں، اور عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں: اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں آپ سے بہت محبت کرتا ہوں. نبی علیہ السلام نے پوچھا: عمر، کتنی محبت کرتے ہو؟ فرمایا: اے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، میں اپنا مال، اپنا تن من دھن، سب کچھ آپ پہ قربان کرنے کے لیے تیار ہوں. نبی علیہ السلام فرماتے ہیں: عمر، کیا اپنی جان سے بھی زیادہ مجھ سے محبت کرتے ہو؟ کہتے ہیں: نہیں. نبی علیہ السلام نے فرمایا: ابھی تیرا ایمان نامکمل ہے. اے اللہ کے نبی، پھر وجہ کیا ہے؟ ایمان کو مکمل کیا کیسے جائے؟ نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا: اے عمر، اس وقت تک تیرا ایمان نامکمل ہے جب تک میں محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم
तुम्हें तुम्हारे बाप दादा से, तुम्हें तुम्हारे मालो मता से, तुम्हें तुम्हारी बीवी बच्चों से, इवन के इस कायनात में बसने वाली, पैदा होने वाली, रहने वाली महंगी चीज़ है या कोई सस्ती चीज़ है, हर चीज़ से ज़्यादा मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब तक महबूब ना हो जाऊँ तुम्हारा ईमान नामुकम्मल है। उमर फारूक रजी अल्लाह तआला कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लम गवाह रहिए, आज के बाद आपके लिए उमर की जान भी कुर्बान है। जान जाती है तो चली जाए, मैं अपनी जान से भी ज़्यादा आपसे मोहब्बत करता हूँ। आजाद बात करने का मतलब ये है कि हमें सबसे ज़्यादा किससे मोहब्बत करनी है? मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से। क्योंकि कुरान ने ऐलान किया ए ईमान वालों अतीउल्लाह व अतीउर रसूल, अल्लाह की इताअत करो और उसके रसूल की इताअत करो। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अहकामात के मुताबिक ज़िंदगी गुजारना ये मोहब्बत का सबूत है। उनके मुताबिक अपनी ज़िंदगी की चाल ढाल, रहन सहन, चलना फिरना, उठना बैठना और लेन देन, इवन कि हर किस्म का मामला जब हमारा उसके मुताबिक होगा कि मेरे नबी का फरमान ये है, मैंने ऐसे करना है, हज़रत ये है इताअत, और इसी को ही मोहब्बत कहते हैं। हज़रत जिस नबी का हम सब ने कलमा पढ़ा है, जिस नबी की इताअत करते हैं, जिस नबी की फरमा बरदारी में ज़िंदगी गुजारते हैं, जिस नबी की इताअत का रब्बुल आलमीन ने, जो अरशे मौला का मालिक है, जिस नबी की इताअत का रब ने हुक्म दिया है, और इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह सुम्मा इंशाअल्लाह हम उस नबी की इताअत और फरमा बरदारी में ज़िंदगियाँ गुजार के जब मर के जाएँगे, इंशाअल्लाह हमारी कब्रें भी रब के नूर से मुनव्वर होंगी और हिसाबों किताब का मामला भी आसान होगा, रब कब्र की सख्तियों से भी बचाएगा, और कल क़यामत को बग़ैर हिसाब के वो जो 70,000 लोग जन्नत में जाने वाले हैं, इंशाअल्लाह रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिफाकत में अल्लाह हमें उन 70,000 लोगों में बग़ैर हिसाब के जन्नत का दाखिला भी अता करेगा, इंशाअल्लाह इंशाअल्लाह। कहते हैं सारे हज़रात जिस नबी का हमने कलमा पढ़ा है, जिस नबी के परचम के नीचे कल क़यामत को सब ने इकट्ठे होना है, और जिस नबी ने जाके जन्नत का दरवाज़ा खटखटाना है, हज़रात उस नबी की पहचान भी तो होनी चाहिए ना कि वो नबी कितनी अजमतों के मालिक हैं। रब्बुल आलमीन ने सबसे पहली बात आका अलैहिस्सलाम को जो नसब अता किया है ना, जो ख़ानदान अता किया है, वो बड़ा बेहतरीन ख़ानदान है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के प्यारे सहाबी हज़रत वासला बिन अस्का रज़ी अल्लाह तआला ने बयान करते हैं, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इन्नल्लाह सफा किनाना, अल्लाह तबारक तआला ने इस्माईल अलैहिस्सलाम की औलाद से किनाना को चुना, वस्तफा कुरैश मिन कनाना, और कनाना से रब्बुल आलमीन ने कुरैश को चुना, वस्तफा मिन कुरैश बनी हाशिम, और कुरैश से रब्बुल आलमीन ने बनी हाशिम को चुना, वस्तफानी मिन बनी हाशिम, और बनू हाशिम के कबीले से रब्बुल आलमीन ने मैं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इंतखाब किया। ये कौन मोहम्मद हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? अबू सुफियान ने अभी कलमा नहीं पढ़ा था और रोम का बादशाह जो हिरकल नामी था उसने पूछा था कि तूने उस मोहम्मद को कैसा पाया है, तूने उस मोहम्मद को सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कैसा पाया है? सुफियान रज़ी अल्लाह तआला अन्हो अभी मुसलमान नहीं हुए, कहते हैं जादू वो जो सर चढ़ के बोले, अभी कलमा नहीं पढ़ा, अभी उस नबी की मोहब्बत का रंग इस दिल पर नहीं चढ़ा, अभी इस्लाम का रंग इस दिल पर नहीं चढ़ा, अभी वो इस्लाम की तबलीग को सुन नहीं पाया, लेकिन नबी अलैहिस्सलाम के साथ मुख्तसर जो मुलाकात हुई है उस मुलाकात से इसने सबक ये निकाला कि वो चेहरा झूठा नहीं है, वो चेहरा झूठा नहीं है। हज़रत रब्बुल आलमीन ने सबसे पहला आपको जो शान अता की, जो आपको अजमत अता की, जो आपको बुलंदी अता की, वो क्या है कि रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहिस्सलाम का हसब व नसब, अका अलैहिस्सलाम का जो ख़ानदान था वो आला नसब का बनाया। और दूसरी बात, रब्बुल आलमीन ने मेरे और आपके ऊपर, बल्कि पूरी उम्मत मुस्लिमा के ऊपर, बल्कि पूरी कायनात के ऊपर रब्बुल आलमीन ने एक बहुत बड़ा एहसान किया। किस शक्ल में, किस सूरत में, किस ज़ात की वजह से? रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अजीम शक्ल और सूरत की बदौलत। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अता किए गए अका अलैहिस्सलाम की आमद से पहले के आप वाकयात उठा के देख लें। बेटे को माँ की तमीज़ नहीं है, बाप अगर फौत हो जाता है, बेटा जायदाद का भूखा, विरासत का भूखा, और अगर वो ये सोचे कि ये सारी की सारी जायदाद मेरे कब्ज़े में ही रहे और मैं ही इसका वारिस बन जाऊँ, मेरे दूसरे बहन भाई इसके वारिस ना बने, जहालत का दौर इतना था वो अपनी माँ से निकाह कर लेता था। रब्बुल आलमीन ने नबी अलैहिस्सलाम को मबूस किया, हमारे ऊपर एहसान किया। हजरत कैसे एहसान? नबी अलैहिस्सलाम की आमद से पहले बेटियों को जिंदा दफन कर दिया जाता था, हजरत जुल्म की इंतहा होती थी,
किसी को कोई विरासत में हिस्सा नहीं देता था। आजाद बहुत सारे ऐसे वहाँ के याद जो हमें झंझोड़ के रख दें, जो हमारे जिस्म के रोंगटे खड़े कर देने के लिए काफ़ी हैं। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो रब्बुल आलमीन ने इन बेटियों को इज्जत अदा कर दी, इन बेटियों को रहमत का लकब दे दिया। ये जिनको बेटियाँ दी गई हैं रब्बुल आलमीन ने उन पर रहमत की है, उन पर शफकत की है। हजरत कुरान ने ऐलान किया, लकद मन्नल्लाहु अलल मुमिनीन इस बास फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा व इन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिम मुबीन। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लम की शक्ल सूरत में ईमान वालों तुम्हारे ऊपर एहसान किया। इस बास फीहिम रसूलन मिन अनफुसिहिम, जब अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने तुम्हारे अंदर से ही एक रसूल का भेजा, रसूल का काम क्या था, यतलू अलैहिम आयातिही व युज़क्कीहिम व युअल्लिमुहुमुल किताब वल हिकमा, व कुरान की आयतें पढ़ पढ़ के तुम्हारा तज़किया नफ्स करते थे, हिकमत और दनाई रब ने उनको अता की थी। व इन कानू मिन क़ब्ल लफी ज़लालिम मुबीन, इससे पहले तुम खुली गुमराही में थे। ये खुली गुमराही है ना, अपने ही लगते जिगर को, अपने ही जिगर गोशे को, अपने ही जिगर की, अपने ही खून को अपने ही हाथों से वो जिंदा दफन कर देते थे कि खानदान वाले क्या कहेंगे, ये बेटी वाला है, ये बेटी वाला है। हजरत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए, रब्बुल आलमीन ने जितने भी जुल्मात थे, जितने भी अंधेरे थे, जितनी भी जहालत थी, रब्बुल आलमीन ने वो सारी की सारी जहालत का तोड़ नबी अलैहिस्सलाम की शक्ल में पैदा फरमाया और अका अलैहिस्सलाम को नबी बना के मबूस फरमाया। हजरत इसीलिए कुरान ने ऐलान किया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतन लिल आलमीन, के रब्बुल आलमीन ने रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम को पूरे जहानों के लिए रहमत बना के भेजा। अब इस जहान में काफर भी हैं, ईसाई भी हैं, हिंदू भी हैं, मजूसी भी हैं, नसरानी भी हैं, आग को पूजने वाले, सितारों को पूजने वाले, चाँद को पूजने वाले और आग के पुजारी, बुतों को पूजने वाले और चर्चों में जाके इबादत करने वाले, मसाजिदों को आबाद करने वाले, अपने आप को मुसलमान कहलवाने वाले हजरात, हर किस्म के लोग यहाँ पर मौजूद हैं। रब्बुल आलमीन ने रहमत लिल आलमीन बना के भेजा। आप सिर्फ अपने रिश्तेदारों पर रहम नहीं करते थे, आप सिर्फ मुसलमानों की हद तक रहम नहीं करते थे। वाकयात हमने सुने हैं, ताइफ की वादी में गए, पत्थर पड़े, सहाबा इकराम कहते हैं अल्लाह के नबी बद्दुआ कर दें, आसमान से फरिश्ता आ गया, अल्लाह के नबी अल्लाह ने भेजा है, आप एक मरतबा बद्दुआ करें, इन पहाड़ों में इस बस्ती वालों का कीमा बना के रख दिया जाए। नबी अलैहिस्सलाम दुआ कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यअलमून, इससे बड़ी रहमत भला और क्या हो सकती है। आज हमें कोई गाली दे देना तो कत्लो गारत पे बात चली जाती है, कत्लो गारत पे बात चली जाती है, और नबी का पूरा जिस्म लहूलुहान है, लेकिन आप दुआ क्या कर रहे हैं, अल्लाहुम्मा हदी कौमी फइन्नहुम ला यअलमून, ऐ अल्लाह ये लोग नहीं जानते, इनको हिदायत दे दे। और नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ की इस कौम के लिए, ताइफ के लोगों के लिए हिदायत की दुआ की। सहाबा इकराम बाद में कहते हैं अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपने तो बद्दुआ करनी थी, आपने फरमाया मेरे सहाबा ये लोग ना सही, हो सकता है इन लोगों में से ही रब किसी से अपने दीन की सरबुलंदी का काम ले ले। और काम लिया रब ने। फिर आज हम मायूस हो जाते हैं, कभी इस तरह की दुआएं नहीं की हमने, रब से दुआ करके देखें, दुआ करके देखें कि अल्लाह मैं बेशक कमज़ोर सही, मेरे पास वसाइल की कमी, मैं तिजारत वाला इंसान नहीं, मैं कारोबारी इंसान नहीं, पैसा रुपया मेरे पास नहीं, लेकिन अल्लाह मैं तेरा बंदा तो हूँ ना, मुझे अपने दीन के लिए इस्तेमाल कर ले, मुझे अपने दीन की सरबुलंदी के लिए कबूल कर ले, अल्लाह मुझसे भी अपने दीन का काम ले ले। नबी अलैहिस्सलाम ने दुआ की, हो सकता है ये लोग ना सही, इन लोगों में से ही कोई इंसान ऐसा हो कि जिससे रब दीन की सरबुलंदी का काम ले ले। मोहम्मद बिन कासिम का नाम सुना है, सुना है कि नहीं, कहाँ से था ये मोहम्मद बिन कासिम, ये ताइफ की वादी से था, और जो नबूवत वाली जुबान ने दुआ की थी ना कि शायद इन लोगों में से रब किसी का इंतखाब कर दे जो दीन की सरबुलंदी का काम करे, ये मोहम्मद बिन कासिम की शक्ल में रब ने वो दुआ कबूल की। हजरत हम अपने आप को दीन के लिए वक्फ नहीं कर सकते क्या, रब हमारा इंतखाब नहीं कर सकता, रब इंतखाब कर सकता है, लेकिन रब देखना यह चाहता है कि बंदे के अंदर तड़प कितनी गोर, ये दुआएं कितनी करता है, मुझसे इस चीज़ का मुतालबा कितना करता है, जिक्र कितना करता है। जब जिक्र नहीं होगा तो कुरान ने भी ऐलान किया कि ऐ इंसान रब तेरे हालात उस वक्त तक नहीं बदलेगा जब तक तू अपने आप को नहीं बदलेगा।
अल्लाह का मुलाकमीन हम उस नबी का सच्चा मुती और फरमा बरदार बनने की तौफीक अता फरमाए। हज़रत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को रब्बुल आलमीन ने हम सब के लिए बल्कि पूरी इंसानियत के लिए रोशन चिराग बना के भेजा, रोशन चिराग बना के भेजा, जिसके मुतल्लक कुरान ने ऐलान किया, या अय्युहन नबी इन्ना अरसलनाका शाहिदन व मुबशिरन व नज़ीरा वदाइयन इलल्लाह बिइज़्निही वसिराजन मुनीरा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हमने आपको गवाही देने वाला बना के भेजा, हमने आपको खुशखबरियां सुनाने वाला भेजा। खुशखबरियां किन लोगों के लिए? जिन्होंने या अय्युहल्लज़ीना आमनु अतीउल्लाह व अतीउर्रसूल वाली ज़िंदगी बना ली, अल्लाह की इताअत में ज़िंदगी गुजारी, उसके नबी की इताअत और फरमाबरदारी में अपनी ज़िंदगी गुजारी। मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लम को ऐसे लोगों के लिए रब ने खुशखबरी देने वाला बना के भेजा। और खुशखबरी क्या है? जैसे ही मौत का फरिश्ता आएगा, इसके रूह से जिस्म निकाल, इसके जिस्म से रूह को अलग करने के लिए, वो आते ही इसको खुशखबरी क्या देगा? या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना। दुआ करें अल्लाह हम सब का भी शुमार ऐसे खुश नसीबों में कर दे जो ऐसी खुश नसीबी वाली मौत चाहते हैं। सारे आमीन कह दें। ये किस मौत का जिक्र हो रहा है? ये कुछ किस खुश नसीब की बात हो रही है कि फरिश्ते जिसके पास आ रहे हैं बड़े अच्छे लिबास में आए, जन्नती लिबास इनके पास है, जन्नती टाट इनके पास हैं, जन्नती खुशबुएं इनके पास हैं, बड़ी खूबसूरत शक्ल है, और आते ही इसके सर के पास खड़े होके इसके कान में इन्होंने बात की, और बात क्या कर रहे हैं? या अय्यतुहन नफ्सुल मुतमइन्ना इरजिई इला रब्बिकी राज़ियतन मर्ज़िया वदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती। ए इत्मीनान वाली जान, इरजिई इला रब्बी की राज़ियतन मर्ज़िया, खुशी खुशी अपने रब की तरफ लौट। वदखुली फी इबादी वदखुली जन्नती, उसके नेक बंदों में शामिल हो जा, उसकी जन्नतों में शामिल हो जा, उसकी जन्नतों में दाखिल हो जा। तूने अपने रब को राज़ी कर लिया, तेरा रब तुझसे राज़ी है, अब रब से मुलाकात का वक़्त है, खुशी खुशी अपने रब से मुलाकात के लिए तैयार हो जा। ऐसे लोगों के लिए रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुबशिरन खुशखबरी देने वाला दे के बना के भेजा गया, व नज़ीरा और डराने वाला बना के भेजा गया। वो लोग जो अल्लाह की हदों का पमाल करने वाले, नबी अलैहिस्सलाम के अहकामात की नाऊज़ु बिल्लाह मिन ज़ालिक धज्जियां उड़ाने वाले, उनकी परवाह न करने वाले, जिनके मतलब कुरान ने कहा फलयहज़र अल्लज़ीना युखालिफूना अन अम्रिही अन तुसीबहुम फितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम। ओ लोगों, नबी की मुखालफत में ज़िंदगी ना गुजारना, जो मेरे नबी ने हुक्म दिया है वैसा ही करना। अगर तुमने नबी की इताअत में ज़िंदगी ना गुजारी, फरमाबरदारी में ज़िंदगी ना गुजारी, उनकी नाफरमानी में ज़िंदगी गुजारी, मेरे नबी का हुक्म कुछ था, तुम लोगों ने कुछ किया, तो सुन लो अन तुसीबहुम फितनतुन औ युसीबहुम अज़ाबुन अलीम, रब तुम्हें आजमाइशों में मुबतला कर देगा या तुम्हें दर्दनाक अज़ाब में दाखिल कर देगा। क्यों जी, आज हम आजमाइशों में दाखिल हुए हैं कि नहीं? इट पुटो थे आजमाइशा आ गई हैं, कदम कदम पर आज आजमाइशें हमारा मुकद्दर बन चुकी हैं। वजह क्या है? कुरान पढ़ें, वमन आरज़ा अन ज़िक्री फ़इन्ना लहू मईशतन ज़ंका वनहशुरुहू यौमल क़ियामती अअमा क़ाल रब्बी लिमा हशरतनी अअमा वक़द कुंतु बसीरा। अल्लाह कहते हैं मेरे जिक्र से एराज़ करोगे, फ़इन्ना लहू मईशतन ज़ंका, मैं तुम्हारे ऊपर तुम्हारी मईशत को तंग कर दूंगा। हो गई है कि नहीं? हज़ार कमाने वाला भी रो रहा है, 10,000 कमाने वाला भी रो रहा है, 50,000 लाख कमाने वाला भी रो रहा है, और करोड़ों कमाने वाला भी रो रहा है, पूरी नहीं पहन दी। वजह क्या है? हमने अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जिक्र से मुंह मोड़ लिया है, हमने इनकी तालीमात को नऊज़ु बिल्लाह पसे पुश डाल दिया है, हमने उन पर चलना गवारा नहीं किया, हमने उनको पसे पुश डाल दिया और ये समझा बस ये जहान है, ऐ जहान मिठा अगला किस डिठा, बस ये जहान है, यहाँ पर हमने जीने के साथ इस फानी दुनिया के साथ इतना दिल लगा लिया, रब के जिक्र से मुंह मोड़ लिया। तो रब ने ऐलान किया मेरे जिक्र से मुंह मोड़ोगे, मेरी नसीहतों से मुंह मोड़ोगे, और नसीहत क्या है? रब्बुल आलमीन खुद आके किसी भी दौर में दावत नहीं देते, रब्बुल आलमीन ने अपने कासिद भेजे, रब्बुल आलमीन ने अपने रसूल और पैगम्बर भेजे, अपने नबी भेजे, और रब का पैगाम दर हकीकत किसका पैगाम है? अंबिया का पैगाम। अंबिया अल्लाह की दावत देने के लिए आए थे, एक अल्लाह की तरफ जोड़ने के लिए आए थे। फरमाया अगर मेरे जिक्र से मुंह मोड़ोगे सबसे पहला नुकसान क्या होगा, रब का अजाब क्या आएगा? फ़इन्ना लहू मईशतन ज़ंका, तुम्हारे ऊपर तुम्हारी मईशत को हम तंग कर देंगे, मर के चले जाओगे। वनहशुरुहू यौमल क़ियामती अअमा, कल क़ियामत को अंधा करके उठाएंगे।
قال رب لما حشرتني اعمى وقد كنت بصيرا, سوال کرے گا اللہ آج مجھے اندھا کر کے کیوں اٹھایا, میں تو دیکھنے والا تھا. رب کہے گا قال كذلك اتتك اياتنا فنسيتها, تیرے پاس اسی طرح میرے احکامات آتے رہے, میرے قرآن کی آیات آتی رہیں, میرے نبی کے فرامین آتے رہے, میرے نبی کے احکامات آتے رہے, فنسیتھا تو نے ان کو بلا دیا, وکذالک الیوم تنسا, جا دفع ہو جا, آج میں نے تجھے بلا دیا. ایسے لوگوں کے لیے نبی علیہ السلام کو ڈرانے والا رب نے بلا کے بھیجا, وہ داعیاً الی اللہ, اور اللہ کی طرف دعوت دینے والا بنا کے بھیجا, باذن ہی اس رب کے حکم سے, وسراج منیرا, اور روشن چراغ رب نے بنا کے بھیجا. یہ کس نبی کی باتیں ہو رہی ہیں؟ جس نبی سے ہم سب کو سب سے زیادہ محبت ہونی چاہیے, یہ اس نبی کا تذکرہ ہو رہا ہے جس کا نام نامی اسم گرامی کیا ہے, محمد صلی اللہ علیہ وسلم. جس نبی کا ہم سب نے کلمہ پڑھا ہے, یہ اس نبی کی فضیلت بیان ہو رہی ہے. حسب و نسب میں وہ اعلیٰ, خاندان میں وہ اعلیٰ, رب نے ہمارے اوپر احسان کیا, رب نے اس نبی کو ہمارے لیے روشن چراغ بنا کے بھیجا. اللہ احکم الحاکمین نے اس نبی کو مشفق اور مہربان بنا کے بھیجا, نرم دل بنا کے بھیجا. قرآن نے اعلان کیا لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. میں نے جو نبی بھیجا نا جس کا نام ہے محمد, جو محبت کرتے ہیں نا درود پڑھیں, محمد درود نہ پڑھنے کا نقصان پتہ کیا ہے؟ نبی علیہ السلام نے ممبر کی سیڑھی پر قدم رکھا تھا, فرمایا آمین, دوسری پر قدم رکھا, فرمایا آمین, تیسری پر قدم رکھا, فرمایا آمین. حدیث لمبی ہے, مختصر کرتا ہوں. نبی علیہ السلام نے فرمایا, جبرائیل نے بدعا کی کہ جس کے سامنے آپ کا نام لیا جائے محمد صلی اللہ علیہ وسلم اور وہ درود نہ پڑھے, وہ بندہ تباہ و برباد ہو جائے. نبی علیہ السلام نے فرمایا میں نے کہا آمین, مطلب جو آپ علیہ الصلوۃ والسلام کا نام سننے کے بعد بھی درود نہیں پڑھتا نبی علیہ السلام کی بدعا کا حقدار ہے, اور جو ایک مرتبہ درود پڑھ لیتا ہے فائدہ کیا ہے؟ 10 گناہ معاف, 10 درجے بلند, اور 10 نیکیوں میں اضافہ. بات سمجھ آ رہی؟ تو فائدہ کس میں ہے, درود پڑھنے میں یا چھوڑنے میں؟ پڑھنے میں یقیناً فائدہ ہے. تو نبی علیہ السلام کا نام آئے تو پیار سے کیا کہنا ہے, صلی اللہ علیہ وسلم. رب العالمین اعلان کرتے ہیں لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. مومنوں کے بارے میں میرا نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم بڑے حریص ہیں, بڑے رحم دل ہیں. آپ کہیں گے حریص کیا ہوتا ہے, میں آپ کو اس کی 2-3 مثالیں بیان کر کے بات سمجھانا چاہتا ہوں. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اعلان کیا, اے میرے صحابہ, اے میری امت کے لوگوں, رب العالمین نے تمہارے اوپر حج فرض کیا ہے. ایک صحابی کہتے ہیں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم افیق الی آمن, کیا ہر سال؟ نبی علیہ السلام خاموش ہیں. اس صحابی دوبارہ سوال کرتے ہیں, آپ خاموش ہیں, پھر سوال کرتے ہیں, آپ خاموش ہیں. 3 مرتبہ سوال کیا گیا, آپ نے دوبارہ جواب نہیں دیا. 4th مرتبہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں, عربوں کے اندر آج بھی ایک مقولہ پایا جاتا ہے, تیری ماں تجھے گم پائے. نبی علیہ السلام نے یہ کہا اور فرمایا کہ اگر میں کہہ دیتا کہ ہاں کل آمن, ہر سال تمہارے اوپر مشقت ہو جانی تھی. آج ذرا اندازہ کر لینا کتنے ہی ایسے لوگ ہیں کہ جن کو رب نے ماشاءاللہ اللہ ان کو اور دے کہ رب نے ان کو اتنی مال کی استطاعت دی ہے کہ وہ عمرے بھی کر سکتے ہیں اور حج بھی کر سکتے ہیں, لیکن مالی استطاعت, جسمانی قوت ہونے کے باوجود, پیسہ روپیہ ہونے کے باوجود کثیر تعداد میں لوگ ہیں جو حج کے لیے نہیں جاتے, جو عمرے کے لیے نہیں جاتے. کیوں جی, ہیں کہ نہیں؟ اور اگر یہ ہمارے اوپر فرض کر دیا جاتا کہ ہر سال حج کرنا ہے, بیچارے جو غریب لوگ ہیں وہ تو پھر پس جاتے نا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے اس امت پر مشقت نہ ہو, یہ چیز کہیں فرض نہ کر دی جائے, آپ نے خاموشی کا مظاہرہ کیا, اور بعد میں اپنے صحابی کو سمجھایا میں جتنی بات کہہ دوں, قرآن نے بھی اعلان کیا وما آتاکم الرسول فخذوا وما نہاکم عنہ فانتہوا, جتنا نبی علیہ الصلوۃ والسلام تمہیں دے دیں اتنا لے لو, جس سے وہ منع کر دیں اس سے رک جاؤ, باز آنا, یہی اطاعت ہے, یہی فرما برداری ہے. دوسری مثال بات کو سمجھانے کے لیے, نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے کتنے دن نماز تراویح پڑھی ہے؟ جنہوں نے پتا ہے نا وہ نہ بولن, تھے جنہوں نے نہیں پتا وہ بول لیں. کتنے دن پڑھی ہے؟ 3 دن. ایک دن آئے آپ نے نماز تراویح پڑھائی, جن صحابہ نے آپ کے ساتھ وہ نفلی نماز پڑھی انہوں نے جا کے اور لوگوں کو بتایا, دوسرے دن گیدرنگ زیادہ ہو گئی, تیسرے دن اور زیادہ ہو گئی, 3 دن نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے نماز تراویح پڑھائی, 4th دن آپ آئے ہی نہیں.
सहाबा इकराम इंतज़ार में हैं, इंतज़ार करते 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 सहरी का टाइम हो गया, सहाबा इकराम इंतज़ार में हैं। किस्सा है मुख्तसर, कई सहाबा कहते हैं कि हमने वहीं पे बैठ के सहरी खाई, और जब सुबह को फजर की नमाज़ के बाद नबी अलैहिस्सलाम से सवाल किया गया, अका अलैहिस्सलाम ने फरमाया मैं इस डर से नहीं आया, इस डर से नहीं आया कि कहीं ये मेरी उम्मत के लोगों पर फ़र्ज ना कर दी जाए, कहीं उनके लिए दुश्वारी ना हो जाए। मिसवाक करना सुन्नत है कि नहीं? मिसवाक करने से मुंह की सफाई होती है, मुंह साफ हो। नबी अलैहिस्सलाम की सही हदीस है, अका अलैहिस्सलाम ने फरमाया अपने मुंह को पाक साफ रखा करो, अपने मुंह को पाक साफ रखा करो। जब तुम नमाज में खड़े होते हो अल्लाह अकबर, जो भी तुम तस्बीहात कह रहे होते हो, फरिश्ते तुम्हारे होंठों के साथ, तुम्हारे लबों के साथ अपने लब लगाते हैं मोहब्बत की वजह से कि इसकी ज़ुबान से, इसके होंठों से रब का जिक्र जारी हो रहा है। और अंदाज़ा कीजिए जिसके मुंह से लपा लपा स्मेल आ रही हो, लक लक स्मेल आ रही हो, एक है कि उसने ब्रश और मिसवाक नहीं की, एक है कि इंसान अपनी ज़िंदगी में एक ऐसा गुनाह है जिसको वो गुनाह समझता ही नहीं और उस गुनाह को करता रहता है, और उस गुनाह की वजह से उसके मुंह से इतनी गंदी स्मेल आती है कि फरिश्ते कई किलोमीटर तक उससे दूर भाग जाते हैं। वो गुनाह कौन सा है? जिनके मुतलक कुरान ने ऐलान किया लानतुल्लाहि अलल काज़िबीन, झूठों पर अल्लाह की लानत है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया इंसान अपनी ज़ुबान से झूठ बोलता है, अपनी ज़ुबान से झूठ बकता है, इसके मुँह से इतनी गंदी स्मेल आती है कि फरिश्ते इससे अलग थलग हो जाते हैं, फरिश्ते से दूर निकल जाते हैं। इसका हरगज मतलब ये नहीं है कि वो किरामन कातिबीन या आलमून मा तफालून, जो लिखने वाले हैं वो चले गए हैं। रब ने और फरिश्तों की भी ड्यूटियाँ लगाई हैं, रब के और भी कासद हैं। आज़ाद बात करने का मतलब ये है कि नबी अलैहिस्सलाम को रब्बुल आलमीन ने हम सब के लिए मुशफिक और मेहरबान बना के भेजा। हजरात अल्लाह अहकमुल हाकिमीन से दुआ है, अल्लाह अहकमुल हाकिमीन हम सबको उस नबी का सच्चा मुती और फरमा बरदार बन के अपनी ज़िंदगियों को गुजारने की तौफीक अता फरमाए। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन हम सबको उस नबी की दी हुई तालीमात पर अपनी ज़िंदगियों को गुजारने की तौफीक अता फरमाए। हजरात यही इताअत है, यही फरमा बरदारी है, यही मोहब्बत है कि जो बात रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बता दी है हमने वही करना है। किसी मौलवी, किसी आलम, किसी मुफ्ती, किसी पीर के पीछे लगने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि हमारे लिए आइडियल और नमूना जिस हस्ती को बनाया गया है, उस हस्ती का जिक्र हमने खुतबे के स्टार्ट में कुरान की आयत से सुना, जिसके मतलब कुरान ने ऐलान किया लकद कान लकुम फी रसूलिल्लाह उसवतुन हसना लिमन कान यरजुल्लाह वल यौमल आखिर। अल्लाह अहकमुल हाकिमीन ने उस बंदे के लिए मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आइडियल और नमूना बनाया है, जो बंदा अल्लाह पर यकीन रखता है, जो बंदा आखिरत पर यकीन रखता है, जिसका मरने पर यकीन है, जिसका जन्नत और जहन्नम पर यकीन है, जिसका ये यकीन और एतमाद और अकीदा है कि मैंने यहाँ पर हमेशा नहीं रहना, मर के इस दुनिया को छोड़ के कब्रों में जाना है, वहाँ पर सवाल जवाब होगा, उसके बाद एक क़यामत का मंजर होगा, वहाँ पर इंसान तन तनहा होगा, हज़ारों लोग मौजूद होंगे आदम अलैहिस्सलाम से लेके इस कायनात में आने वाले आखिरी इंसान तक पूरी खलकत मौजूद होगी, लेकिन उस दिन कोई किसी के काम नहीं आने वाला। काम आने वाली चीज़ें हैं तो वो यही हैं जो काम हमने नबी अलैहिस्सलाम की ज़िंदगी से सीखे और अका अलैहिस्सलाम की इताअत और फरमाबरदार में अपनी ज़िंदगी को गुजारा। यकीन जानिए ये काम कर लें, आपकी दुनिया भी संवर जाएगी, आपकी आखिरत भी संवर जाएगी। अल्लाह हमें ऐसी खुशगवार ज़िंदगियाँ बनाने की तौफीक अता फरमाए। आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन।